Hello students, welcome to another class of wildlife, and we are basically discussing about population parameters and techniques in which we are focusing on population density, which is the major parameter which almost all the wildlife studies based on that parameter, in which we already have discussed about measurement of absolute density through different methods. Today we are going to discuss about relative density. Now, what is the difference between absolute and relative? We already have had discussed about that. In absolute density, we focus on a single population and try to calculate or estimate its population through different methods. In relative density, as the name indicates, in this method, in this parameter, what we do is that we simply relate two populations on the basis of their population densities. So the characteristic feature of all methods for measuring relative density is that they depend on the collection of samples that represent some relatively constant but unknown relationship to total population size. Relative density mein basically hota kya hai? कि इसमें टोटल पॉपुलेशन साइज़ के साथ कनेक्शन बहुत कम होता है या अननोन होता है, बल्कि इसमें हम दो पॉपुलेशंस की सिर्फ कंपैरिजन करते हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ गोइंग इनटू द डिटेल्स ऑफ ईच पॉपुलेशन. वी सिंपली कंपेयर दैट दिस पॉपुलेशन इज़ ग्रेटर देन दिस और दिस इज स्मॉलर देन दिस. So this is simply comparison of two populations without getting into the details of individual populations. So these methods provide an index of abundance that is more or less accurate. When an index, for example, yahan pe clear ho jayega, when an index of abundance such as tracks in sand plots is 4 on area X and 8 on area Y, we can conclude that area Y has a higher density of animals than area X. अब हमारे पास ट्रैक्स, जैसे हमने पिछले टॉपिक में डिस्कस किए कि हम क्वाड्रेट्स के साथ सर्कुलर एरियाज भी ले सकते हैं और ट्रांजेक्ट्स भी ले सकते हैं, जिसको हम ट्रैक्स कहते हैं. तो अब फॉर एग्ज़ाम्पल, एक एरिया में एक ट्रैक स्टडी है और उसमें एनिमल की अबंडेंस 4 है एरिया एक्स में, और दूसरा एरिया है दैट इज़ वाई, फॉर दैट वी हैव 8 अबंडेंस. सो इट वी कैन कंक्लूड दैट एरिया वाई हैज़ अ हायर डेंसिटी ऑफ एनिमल देन एरिया एक्स. ठीक है, सिंपल ये है कि वाई एरिया हैज़ हायर अबंडेंस एंड एक्स हैज़ स्मॉलर अबंडेंस, दैट्स इट. You cannot conclude that area Y has twice the density of area X, because it may be that there are only 40% more animals on area Y, but they are much more active. ये है कि इसका मतलब ये नहीं कि relative density में आपने absolute वाली बात नहीं करनी कि ये population इससे इतना बड़ा है या इस या twice है या thrice है. No, because ये हो सकता है कि ये एक पॉपुलेशन दूसरे पॉपुलेशन से सिर्फ 40% बड़ा हो, लेकिन उसके एनिमल्स ज़्यादा एक्टिव हो, तो आपको वो ज़्यादा डिटेक्ट हो रहे हो, ज़्यादा उनकी अबंडेंस आपको आ रही है. बट इट डजेंट, तो आप सिंपली ये कहेंगे कि अबंडेंस ज़्यादा है एक की और दूसरे से. ठीक है, सो दिस इज़ काइंड ऑफ अ नॉट वाइडली यूज, बट इट इज़ यूज when we are basically
studying about different populations. We call it population studies, population comparison. Like मेरा अपना जो एम फिल का रिसर्च था देट वॉज बेसिकली फर्स्ट देट वॉज अबाउट रिलेटिव डेंसिटी. आई वॉज आई हैड डिज़ाइन टू कंपेयर द पॉपुलेशन ऑफ मार्गला हिल्स नेशनल पार्क एंड अयोध्या नेशनल पार्क. But later on, it changed into absolute density studies, or I only focused on Maghla Hills National Park. और उसमें फिर मैंने absolute richness modeling पे काम किया. यहाँ पे सिचुएशन ये है कि जब आप दो populations को कंपेयर करते हैं तो आप फिर उनके एब्सोल्यूट उसमें नहीं जाते, बल्कि आप क्या करते हैं, उनको सिंपली कंपेयर करते हैं. सो फॉर दैट रीज़न रिलेटिव डेंसिटी जो स्टडीज़ हैं दे आर बेसिकली दे हैव मल्टीपल यूजेज और फ्रेगमेंटेड हैबिटेट्स में, और जिसको हम हैबिटेट कनेक्टिविटी मॉडलिंग कहते हैं, एक मॉडर्न टेक्निक है. ठीक है, सो इस तरह की स्टडीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं रिलेटिव डेंसिटी. फॉर दैट देयर आर अ ग्रेट मैनी इंडिसेस फॉर रिलेटिव डेंसिटी एंड हेयर वी विल लिस्ट ओनली अ फ्यू. इसमें कुछ हम मेजर जो है वो टेक्निक्स डिस्कस करते हैं. सो फर्स्ट इज ट्रैप्स. ट्रैप्स आर द टेक्निक्स जिसमें हम क्या करते हैं, एनिमल्स को ट्रैप करते हैं. ट्रैप मीन उनको पकड़ना. ठीक है, सो पहले स्टार्टिंग में आजकल भी यूज़ होता होगा, बट नाउ टाइम्स हैव चेंज्ड. और ट्रैप्स के बेसिकली दो टाइप्स हैं, लाइव ट्रैप्स एंड कैमरा ट्रैप्स. सो यहाँ पे हम चूंकि बेसिक्स पढ़ रहे हैं, सो वी आर बेसिकली डिस्कसिंग अबाउट लाइव ट्रैप्स. लाइव ट्रैप्स क्या है, जिसमें एनिमल्स को फिजिकली ट्रैप किया जाता है इन केजेस और वट एवर. वी प्रीवियसली नोटेड दैट ट्रैप्स आर ऑफ्टन यूज इन कैप्चर रिकैप्चर स्टडीज टू एस्टिमेट एब्सोल्यूट डेंसिटी, द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स कॉट पर डे पर ट्रैप may also be used as an index of relative density. The traps could include mouse traps spread across a field, light traps for night flying insects, pitfall traps in the ground for beetles, suction traps for aerial insects and plankton nets. ये different kinds of live traps हैं जिसमें animals को trap करके capture किया जाता है. फिर from that we estimate the density. So the number of organisms trapped depends not only on the population density but also the animal's activity and range of movements. ये traps आपने define करने होते हैं खुद, आपने decide करने होते हैं कि किस टाइप का एनिमल है, एरियल है और कर्सोरियल है और बोरियल है, ये जो है बरोज में रहता है. ठीक है, दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर हैबिटेट एंड मूवमेंट्स. सो उस बेस पे आप ट्रैप्स डिसाइड करते हैं और डिज़ाइन करते हैं. ठीक है, सो ये सिर्फ नहीं है कि आपने पॉपुलेशन डेंसिटी को देखना है कि ओके यहाँ पे जो है इस एनिमल की पॉपुलेशन है तो उस हिसाब से आप डिज़ाइन करें. नो, यू हैव टू हैव नॉलेज अबाउट द रेंज ऑफ मूवमेंट्स एंड ऑन द रिसर्चर स्किल इन प्लेसिंग ट्रैप्स, जिसको हम पोटेंशियल साइट्स कहते हैं. हमारी कैमरा ट्रैप स्टडीज़ में भी जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि वेयर टू प्लेस द कैमरा, दिस इज़ नाउ अ रिसर्चर्स स्किल. You put the camera on wrong place and you get nothing after tedious tasks and field surveys after 40 days. You get nothing because you don't know, you don't have knowledge about potential areas, potential sites. So potential sites की information आपके पास कहाँ से आएगी, ये experience आएगा from science surveys, जो इंशाल्लाह हमारा next जो topic होगा that will be of अबाउट साइंस सर्वेज एंड कैमरा ट्रैप सर्वेज. मज़ीद जो है मेजर टाइप्स ऑफ सैम्पलिंग मेथड्स जो है वाइल्ड लाइफ की वो हम पढ़ेंगे. तो यहाँ पे ट्रैप्स से मुराद है लाइव ट्रैप्स, हम उसकी बात कर रहे हैं. और कैमरा ट्रैप्स विच आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम लाइव ट्रैप्स, वी ऑलरेडी हैव हैड एन प्रैक्टिकल इन प्रीवियस कोर्स ऑफ कैमरा ट्रैप, जिसको हमने सैम्पलिंग मेथड्स, इकोलॉजिकल सैम्पलिंग टेक्निक्स में
हमने बायोलॉजिकल टेक्निक्स के सब्जेक्ट में इकोलॉजिकल सैम्पलिंग टेक्निक्स में हमने जो कैमरा ट्रैप के बारे में थोड़ा बहुत आपको डिमॉन्स्ट्रेट किया था, सो दैट इज़ नॉन इन्वेजिव और दैट इज़ इंटायरली अ डिफरेंट सैम्पलिंग मेथड जो कि हम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है लाइव ट्रैप्स की, सो दैट इज़ इम्पोर्टेंट फॉर रिलेटिव डेंसिटी एस्टिमेशन। सो और ये भी ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ ट्रैप्स जो है ये सिर्फ रिलेटिव, हमने पढ़ा कि कैप्चर रिकैप्चर स्टडीज़ में तो ट्रैप्स यूज़ होते ही हैं, सो बाज़ इसमें ऐसे होंगे कि दोनों में यूज़ होंगे, लेकिन मोस्टली हम जनरल ट्रेंड्स की बात कर रहे हैं। सो सेकेंड इज़ नंबर ऑफ फीकल पैलेट्स, अनदर टाइप ऑफ स्टडी इज़ लाइक फीकल पैलेट्स, जो फीकल मटीरियल है एनिमल्स का, यू हैव टू हैव नॉलेज अबाउट दैट एंड यू कैन यू शुड आइडेंटिफाई दैट विच एनिमल टू विच एनिमल दिस फीकल मटीरियल बिलोंग, और उसमें फिर आप उसको भी एज अ प्रेजेंस पॉइंट एज अ सैम्पल पॉइंट आप ले सकते हैं। सो इससे भी हमें पॉपुलेशन साइज और इसका पता चलता है। यू शुड रीड दिस पैराग्राफ, वी आर नॉट गोइंग इनटू दिस, दीज आर वेरी सिंपल थिंग्स, सो वी कांट टेक अवर टाइम ऑन दैट। ओके, वोकलाइजेशन फ्रीक्वेंसी, अनदर काइंड ऑफ मेथड इज वोकलाइजेशन फ्रीक्वेंसी, द नंबर ऑफ बर्ड्स कॉल्स heard per 10 minutes in the early morning has been used in the as an index of the size of bird population. Acha, birds ki studies ke liye hum ye use karte hain, also for the frogs, crickets and cicadas. Acha, wo animals jo ke sound frequently sounds produce karte hain, so unke liye hum vocalization techniques use karte hain, jisme hum unke jo voice calls hain unko पर 10 मिनट्स, और इस तरह के हमने डिसाइड किया, जिस तरह के हमने क्वाड्रेट्स डिसाइड किए होते हैं, 5 square kilometer, 1 square kilometer, इसी तरह आपने यहाँ पे टाइम नोट करना होता है कि पर 5 मिनट्स, पर 10 मिनट्स, डिपेंड करता है एरिया पे, स्पीशीज़ पे डिपेंड करता है। सो वोकलाइजेशन फ्रीक्वेंसी इज़ अनदर टेक्निक फॉर रिलेटिव अबंडेंस। पेल्ट रिकॉर्ड्स, पेल्ट मीन पेल्ट रेफर्स टू एनिमल्स की जो स्किन है या कोट है, जो फर है, जिस पे फर भी मौजूद हो उनका, तो उसका कोई पार्ट, डेड एनिमल का कोई स्किन पार्ट जिसमें उसका कोट फर जो है वो विजिबल हो। सो द नंबर ऑफ एनिमल्स कॉट बाय ट्रैपर्स हैव बीन यूज्ड टू एस्टिमेट पॉपुलेशन चेंजेस इन सेवरल मैमल्स सच एज कैनेडा लिंक्स। लिंक्स इज़ अ कार्निवोर, ऑल्सो फाउंड इन चित्राल पाकिस्तान। सम रिकॉर्ड्स एक्सटेंड बैक 300 years। तो पेल्ट्स आर बेसिकली लाइक अ फॉसिल साइंस, जिसमें आप पुराने एनिमल्स के वो आपको बॉडी पार्ट्स मिलते हैं, तो आप उससे जो है उनकी डेंसिटी का पता लगा सकते हैं। इसी तरह कैच पर यूनिट फिशिंग एफर्ट, दिस मेजर कैन बी यूज्ड एन इंडेक्स फॉर फिश अबंडेंस, ठीक है। स्टडीज़ कैन ऑल्सो बी डन फॉर wild fishes and their abundance. So for example, number of fish per 100 hours of trawling. Trawling mean searching regularly or searching through, or fishes mein ye fisheries ke term mein use hota hai jab aap क्या करते हैं नेट्स के थ्रू या किसी दूसरे टूल के थ्रू आप क्या करते हैं, यू आर ट्राइंग टू हंट, ठीक है, यू आर ट्राइंग टू कैप्चर, नॉट हंट। हंट इन दोस अप्रोप्रिएट अप्रोप्रिएट टर्म इज कैप्चरिंग। सो फॉर रिसर्च पर्पज वी डू नॉट हंट, वी बेसिकली कैप्चर। इन्वेजिव कैप्चरिंग भी पहले थी, जैसे लाइव ट्रैप, फिर नॉन इन्वेजिव टेक्निक्स आ गए हैं लाइक कैमरा ट्रैप्स। सो ट्रॉलिंग मीन कितना टाइम आप फिशेस को कैप्चर करने में निकालते हैं या गुजारते हैं, तो अगर आपने 100 आवर्स में कितने फिश कैप्चर किए, सो उसको हम कैच पर यूनिट फिशिंग एफर्ट कहते हैं। दिस इज़ अनदर टेक्निक। नंबर ऑफ आर्टिफैक्ट्स, आर्टिफैक्ट्स जो है क्या है, मैन मेड, वैसे तो आर्टिफैक्ट का मतलब है मैन मेड पैटर्न्स के, ह्यूमन जो है कुछ शेप्स बनाते हैं, और तो इसी तरह एनिमल्स जो है वो क्या करते हैं कि फॉरेस्ट के अंदर, हैबिटेट के अंदर उनके क्या है, वो कुछ स्ट्रक्चर्स
लीव कर लेते हैं, मार्क्स लीव करते हैं, जो जो कि बेसिकली साइंस सर्वे में बहुत हेल्पफुल होता है. दिस काउंट कैन बी यूज फॉर ऑर्गेनिज्म दैट लीव एविडेंस ऑफ देयर एक्टिविटीज़. एनिमल ख़ुद मौजूद नहीं है, उसका कोई बॉडी पार्ट मौजूद नहीं है, कोई हेयर, कोई फॉलिकल, कुछ भी नहीं, बट उनकी एक्टिविटी वहाँ से मैंशन है. फॉर एग्ज़ाम्पल इन वाइल्ड बोर, जो कि पाकिस्तान के अंदर जो पिग्स की स्पीशीज़ हैं, वाइल्ड बोर, तो उनका एक बिहेवियर है विच इज़ कॉल्ड हॉलिंग बिहेवियर. हॉलिंग बिहेवियर में वो क्या करते हैं कि होविंग, सॉरी हॉल नॉट हॉलिंग, होविंग बिहेवियर. होविंग में वो क्या करते हैं कि जो सॉइल होता है फॉरेस्ट में, उसके ऊपर ये अपसाइड डाउन होके दे रब देयर बैक विद द सॉइल. तो वहाँ पे क्लियर पता चलता है कि यहाँ पे पिग्स ने, वाइल्ड बोर ने होविंग बिहेवियर किया हुआ है. तो दिस इज़ अ क्लियर साइन ऑफ देयर प्रेजेंस. सो वी यूज़ दैट, दीज आर कॉल्ड आर्टिफैक्ट्स. फॉर एग्ज़ाम्पल मड चिमनीज फॉर बोरविंग क्रेफिश. अब क्रेफिश है तो वो इस तरह की मड के अंदर वो बनाते हैं. ट्री स्क्विरल नेस्ट्स हो गए, और इस तरह प्यूपल केसेस फ्रॉम इमर्ज इंसेक्ट्स के जो प्यूपा से वो फिर राइज होते हैं, तो वो प्यूपा का केस जो है वो उधर उसका उसकी जो कवरिंग है वो रह जाती है, विच इज़ अ क्लियर एविडेंस फॉर द इंसेक्ट्स. क्वेश्चनेयर्स है, क्वेश्चनेयर्स कैन बी सेंट टू स्पोर्ट्समैन और ट्रैपर्स टू गेट. अच्छा, ये क्वेश्चनेयर सर्वेज दे आर बेसिकली सब्जेक्टिव एस्टिमेट्स और सेकेंडरी डेटा भी इसको कहते हैं, कि आप डायरेक्ट थ्रू साइंटिफिक मेथड्स एनिमल को डिटेक्ट करने के बजाय आप पॉपुलेशन से सर्वे लेते हैं. आप पॉपुलेशन से पूछते हैं कि किसी ने जो है फर्स्ट साइट के थ्रू प्राइमरी अगर उसने देखा है, किसी ने विटनेस किया है, एक एनिमल को ऑब्जर्व किया है ख़ुद, तो आप उनसे डेटा लेते हैं कि आपने कहाँ देखा, कब देखा. सो दिस इज़ बेसिकली क्वेश्चनेयर्स. आप लोगों से इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं, ओरल इंटरव्यूज़ हैं, रिटन फॉर्म में. सो क्वेश्चनेयर्स आर अनदर. इसी तरह कवर है, द परसेंटेज ऑफ द ग्राउंड सरफेस कवर्ड बाय प्लांट्स एज अ मेजर ऑफ रिलेटिव डेंसिटी हैज बीन यूज्ड बाय बॉटनिस्ट. तो इस तरह मतलब दिस इज़ फॉर मॉड्यूलर ऑर्गेनिजम्स. मॉड्यूलर एंड यूनिटरी ऑर्गेनिजम्स, हमने पढ़ा था कि मोस्टली वाइल्ड लाइफ जो एनिमल्स हैं, टेरेस्ट्रियल मैमल्स हैं, तो वो यूनिटरी है, तो उनके लिए हम इसको यूज़ नहीं कर सकते. अब फॉरेस्ट कवर है, वेजिटेशन है, तो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं कि कितना कवर है, कितना एरिया कवर्ड है एक पर्टिकुलर स्पीशीज़ ऑफ द प्लांट्स है, तो उसके लिए आप ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं. रोड साइड काउंट्स द नंबर ऑफ बर्ड्स ऑब्जर्व्ड वाइल ड्राइविंग, अ स्टैंडर्ड डिस्टेंस हैज़ बीन यूज्ड एज एन इंडेक्स ऑफ अबंडेंस. वही ट्रांजेक्ट मेथड है, लेकिन बड़े लेवल पे है. बहुत बड़ा एरिया हो तो आप रोड्स यूज़ करते हैं ड्राइव करके, और उसको हम रोड साइड काउंट्स कहते हैं. These methods for measuring relative density all need to be viewed skeptically until they have been carefully evaluated. अच्छा, ये जो methods हैं, ये थोड़े से इनमें assumptions होती हैं, और आपने क्या करता है, you need to view it skeptically. Skeptically mean किसी चीज़ को बारीकबीनी से देखना, उसको क्रिटिकली देखना. ऐसा नहीं कि बस डेटा आ गया तो आ गया, बस इसको यूज़ कर लो. नहीं, आपने देखना है डेटा के प्रोज एंड कॉन्स देखने हैं, उनके मेरिट्स डिमेरिट्स देखने हैं, कि कहाँ पे एरर हो सकता है. और स्केप्टिसिज्म इज़ द वर्ड यूज्ड फॉर दोज पीपल जो कि क्रिटिकल थिंकर्स होते हैं. ठीक है, लाइक यू ऑल बीइंग साइंटिस्ट्स, you have to have skeptical thinking. You should believe in skepticism, कि आप हर चीज़ को question करें कि अच्छा ये चीज़ है तो ये ऐसी क्यों है. ठीक है, इसके क्या जो है आप उसको critically देखेंगे, because careful evaluation के लिए. they are more useful as a supplement to more direct census techniques and for detecting large changes in population density. so mostly ये techniques जैसे questionnaire हो गए, या जो जितने भी ये pelt records, और तो ये आप direct census mean वो techniques जिससे आप direct scientific evidence लेते हैं, जैसे camera traps हैं, science surveys हैं, तो ये आप उसके लिए एज अ सप्लीमेंट इंफॉर्मेशन यूज़ कर सकते हैं. इनमें से कुछ जो है वो, अब जैसे ट्रैप्स हैं तो दैट्स फाइन, लेकिन मोस्ट इसमें कुछ ऐसे भी हैं जो आप उनको सोली डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, बिकॉज दे आर नॉट प्राइमरी, दे आर सेकेंडरी डेटा. सो यू यूज़ इट एज अ सप्लीमेंट टू मोर डायरेक्ट सेंसस टेक्निक्स. तो डायरेक्ट सेंसस साइंटिफिक टेक्निक्स के साथ आप इनको भी यूज़ करके, तो आपको एक एडिशनल इंफॉर्मेशन, अच्छा डेटा आ सकता है.
ये पैराग्राफ इसमें एक्सप्लेनेशन है, सो नो नीड ऑफ दैट। अच्छा, कुछ पैरामीटर्स हैं अब जो कि इम्पोर्टेंट है इस हवाले से, तो इसके साथ ही हमारा ये वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सो वी स्टडी अबाउट नेटैलिटी, मोर्टैलिटी एंड इमिग्रेशन एंड इमिग्रेशन, जो हमने स्टार्ट में पढ़े थे बेसिकली, हम अभी इसको डिस्कस करते हैं वन बाय वन। सो नेटैलिटी, नेटैलिटी मीन बर्थ्स, बर्थ रेट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, दे प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन द पॉपुलेशन डेंसिटी बिकॉज इट गिव्स इंक्रीज इन द नंबर ऑफ द इंडिविजुअल्स। सो टू आस्पेक्ट्स ऑफ रिप्रोडक्शन मस्ट बी डिस्टिंग्विश्ड, द कॉन्सेप्ट ऑफ फिकंडिटी। अच्छा, फिकंडिटी इज द टर्म एंड फर्टिलिटी, फिकंडिटी एंड फर्टिलिटी दे आर द की टर्म्स ऑफ नेटैलिटी। ठीक है, कन्फ्यूज नहीं होना, नेटैलिटी इज बर्थ और साइंटिफिकली हम इसको कहते हैं आइदर फिकेंडिटी और फर्टिलिटी। सो क्या डिफरेंस है, द कॉन्सेप्ट ऑफ फिकेंडिटी इज अ फिजियोलॉजिकल नोशन दैट रेफर्स टू एन ऑर्गेनिजम्स पोटेंशियल रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी, रेफर्स टू ऑर्गेनिजम्स पोटेंशियल रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी। ठीक है, और फर्टिलिटी इज एन इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट, ये फिजियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। फिकंडिटी इट इज मोस्टली रिलेटेड टू द फिजियोलॉजी ऑफ द एनिमल दैट इंडिविजुअल, फर्टिलिटी इज इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट दैट इज बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ वायबल ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ टाइम। अच्छा, फिकंडिटी एक फीमेल की रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी है, एक पॉपुलेशन एक स्पीशीज के अंदर एक फीमेल वो अपने लाइफ स्पैन में, अपने लाइफ टाइम में कितने ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर सकती है, करती कितनी है, दैट इज कॉल्ड फर्टिलिटी रेट। फिकंडिटी उसके अंदर कैपेसिटी कितनी है, अगर हर साल फॉर एग्जांपल जो अगर आप ह्यूमन में एग्जांपल ले लें तो जो ह्यूमन फीमेल्स की रिप्रोडक्टिव एज होती है जिसको चाइल्ड बियरिंग एज कहते हैं, उसके अंदर वो होती है अगर स्टार्ट फ्रॉम 20 या फ्रॉम प्यूबर्टी टू अप टिल लाइक ऑन एवरेज 60, तो इसके बीच में जितने भी ईयर्स हैं तो पर ईयर 9 मंथ्स आप देख लें तो फिकंडिटी क्या है कि वन ऑफस्प्रिंग और इन रेयर केसेस टू पर ईयर, तो दिस इज पोटेंशियल, दिस इज फिकंडिटी। बट फर्टिलिटी इज लाइक, अब हर साल तो नहीं फीमेल प्रोड्यूस करते, पूरी लाइफ में 2, 3, 4, 5, ठीक है। सो इस तरह से ऑन एवरेज, सो दिस इज फर्टिलिटी एंड फिकंडिटी इज द पोटेंशियल, टोटल पोटेंशियल। फर्टिलिटी इज एन इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट। अब पॉपुलेशन के बेस पे आ जाए, पॉपुलेशन लेवल पे आ जाए, तो फिर आप इंडिविजुअल को नहीं देखते, आप देखते हैं कि ऑन एवरेज एक फीमेल कितने ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर रही है, तो उससे आप क्या निकालते हैं, फर्टिलिटी। सो वी मस्ट डिस्टिंग्विश बिटवीन रियलाइज्ड फर्टिलिटी एंड पोटेंशियल फिकंडिटी। रियलाइज्ड फर्टिलिटी क्या है एंड पोटेंशियल फिकंडिटी, ये दो टर्म्स हैं। फॉर एग्जांपल, द रियलाइज्ड फर्टिलिटी रेट फॉर अ ह्यूमन पॉपुलेशन मे बी ओनली वन बर्थ पर 15 ईयर्स पर फीमेल इन द चाइल्ड बियरिंग एजेस, वेयर इज द पोटेंशियल फिकंडिटी रेट फॉर ह्यूमन इज वन बर्थ पर 10 to 11 months per female in the child bearing age। देखें, simple है, realized fertility क्या है, rate के एक human population में one birth may be a human population, एक खास human population, not all human populations, only one birth per 15 years per female in the child bearing age। इसकी example है कि ऐसी भी हमारे पास populations हैं जिसमें एक female on average 15 years में एक ऑफस्प्रिंग एक बच्चा पैदा करती है। ठीक है, इसकी सिंपल सी एग्जांपल मैं अगर आपको दूं, तो अगर आप इस्लामाबाद की एग्जांपल लें पॉपुलेशन की, तो वो इतनी ही है कि एवरेज लेंगे तो यहाँ पे छोटी छोटी फैमिलीज होती हैं, ठीक है, 2 बच्चे 3 बच्चे, ठीक है। तो और अगर आप इसको पेशावर से कंपेयर करें तो पेशावर में तो मतलब 10-12 से कम हो तो ठीक है, वो एक नॉर्मल फैमिली कंसिडर ही नहीं होती। सो यहाँ पे क्या है, दिस इज़ रियलाइज्ड फर्टिलिटी, इट हैज़ नथिंग वॉट्स एवर टू डू विद फिजियोलॉजी ऑफ फीमेल्स, दिस इज़ एन इकोलॉजिकल टर्म। ठीक है, कि ट्रेंड क्या है,
ये डिपेंड करता है पॉपुलेशन टू पॉपुलेशन. वाइल वेयर इज द पोटेंशियल फिकेंडिटी रेट फॉर ह्यूमन इज फिक्स. अब जो पोटेंशियल फिकेंडिटी है, तो फिकेंडिटी रेट ह्यूमन फीमेल्स के लिए वो थ्रू आउट द वर्ल्ड सेम है. अगर फीमेल्स चाहे ह्यूमन फीमेल्स तो वो हर साल बच्चा पैदा कर सकती हैं, ठीक है, पर 10 to 11 मंथ्स पर फीमेल. ये फिक्स्ड है, ये एक फिजियोलॉजिकल है, अगर चाहे अगर वो बट ऐसा नहीं होता. लेकिन दिस इज वी कॉल्ड पोटेंशियल. इतना पोटेंशियल है फीमेल्स के अंदर कि वो प्रोड्यूस कर सकती हैं, बट वो जितना प्रोड्यूस करती हैं उसको हम फिर फर्टिलिटी कहते हैं, रियलाइज्ड फर्टिलिटी एंड पोटेंशियल फिकेंडिटी. सो दीज आर सम स्मॉल कॉन्सेप्ट विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पॉपुलेशन स्टडीज. सो नेटेलिटी रेट मे बी एक्सप्रेस्ड एज द नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस्ड पर फीमेल पर यूनिट टाइम एंड इज सिनोनिमस विद द रियलाइज्ड फर्टिलिटी रेट. तो फर्टिलिटी रेट और नेटेलिटी रेट, इसमें यह फर्क होता है. द मैग्नीट्यूड ऑफ द नेटेलिटी रेट इज हाईली डिपेंडेंट ऑन द टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म बीइंग स्टडीड. अब ये फिर ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म एंड स्पीशीज टू स्पीशीज वेरी करता है. यू हैव टू रीड दिस एग्जाम्पल फॉर योर इंफॉर्मेशन. आई एम नॉट गोइंग टू रीड इट. फिकेंडिटी इज यूजली इनवर्सली रिलेटेड टू द अमाउंट ऑफ पेरेंटल केयर गिवन टू द यंग. ओके, दिस इज एक्सप्लेनेशन. मोर्टेलिटी, another important factor of population is mortality. Biologists are interested not only in why organisms die but also why they die at a given age. Okay, organisms' deaths are the reality of life. So, okay, why organisms die due to a disease, a catastrophe or natural death, these are the reason why. But why they die at a given age? नॉट जस्ट के एनिमल क्यों मरे बट किस एज में मरे. दिस इज कॉल्ड, ये सब जो है कंसिडर किया जाता है, किस एज की मोर्टेलिटी ज़्यादा है कम है. सो मोर्टेलिटी और इट्स कन्वर्स सर्वाइवल, सर्वाइवल एंड मोर्टेलिटी आर अपोजिट, कैन बी लुक्ड एट फ्रॉम सेवरल परस्पेक्टिव्स. एनदर, अच्छा, इसको हम जिस टर्म के साथ, जैसे हमने नेटेलिटी को फिकेंडिटी एंड फर्टिलिटी में डिस्कस किया, नाउ मोर्टेलिटी को हम डिस्कस करते हैं लॉन्गिविटी में. सो लॉन्गिविटी क्या है? लॉन्गिविटी फोकसेस ऑन द एज ऑफ डेथ ऑफ इंडिविजुअल्स इन अ पॉपुलेशन. एज ऑफ द डेथ मतलब किस एज में इंडिविजुअल्स जो है वो मर रहे हैं, ठीक है. सो मोर्टेलिटी किस एज में हो रही है, सो वी कॉल इट लॉन्गेविटी. लॉन्गेविटी क्या है? उम्र. एक इंडिविजुअल की एज कितनी, किस एज में डेथ हो रही है, सो वी कॉल इट लॉन्गेविटी. टू टाइप्स ऑफ लॉन्गेविटी कैन बी रिकग्नाइज, पोटेंशियल लॉन्गेविटी एंड रियलाइज लॉन्गेविटी. इसी तरह जैसा कि हमने क्या किया, दो टाइप्स पर है नेटेलिटी के, तो इसी तरह मोर्टेलिटी के भी दो टाइप्स हैं. पोटेंशियल लॉन्गिविटी, द मैक्सिमम लाइफ स्पैन अटेनेबल. अच्छा, पोटेंशियल लॉन्गिविटी सिंपल क्या है के जिस तरह के हमने पोटेंशियल फिकेंडिटी पढ़ा कि एक एनिमल को अगर अनडिस्टर्ब छोड़ा जाए तो उसमें पोटेंशियल कितना है, इसी तरह पोटेंशियल लॉन्गिविटी यह है कि अगर एनिमल नेचुरली कितने मैक्सिमम एज तक पहुँच सकता है, अगर कोई डिजीज़, कोई कैटास्ट्रफी उस पर ना आए तो वो अपनी नेचुरल एज, नेचुरल डेथ की जो एज है उसको हम पोटेंशियल लॉन्गिविटी कहते हैं. द मैक्सिमम लाइफ स्पैन अटेनेबल बाय एन इंडिविजुअल ऑफ अ पर्टिकुलर स्पीशीज इज अ लिमिट सेट बाय द फिजियोलॉजी ऑफ द ऑर्गेनिज्म सच दैट इट सिंपली डाइज ऑफ ओल्ड एज. कि कौन सी स्पीशीज अपने नेचुरल फिजियोलॉजिकल एज तक पहुँच के नेचुरल डेथ से मरती है, सो वी कॉल इट पोटेंशियल लॉन्गिविटी. अनदर वे ऑफ डिस्क्राइबिंग पोटेंशियल लॉन्गिविटी इज द एवरेज लॉन्गिविटी ऑफ इंडिविजुअल्स. अच्छा, लिविंग अंडर ऑप्टिमम कंडीशंस, इंडिविजुअल्स लिविंग अंडर ऑप्टिमम कंडीशंस, के कोई नेचुरल कैटेस्ट्रोफी नहीं है, डिजीज नहीं है, तो ये आइडियल कंडीशंस है, नेचुरल ऑप्टिमम कंडीशंस है. बट ऑर्गेनिजम्स इन नेचर रेयरली लिव इन ऑप्टिमम कंडीशंस. अब ऑप्टिमम कंडीशंस, अब देखिए ये बहुत मुश्किल है कि आप ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करो कि एनिमल्स पे ना डिजीज आए ना उस पे कोई नेचुरल कैटेस्ट्रोफी आए. ऐसा पॉसिबल नहीं है, बिकॉज नेचर इज डायनेमिक. नेचर जो है वो दैट इज़ प्रोन टू एवरीथिंग. जैसे हमने ओपन पॉपुलेशन को कहा कि क्लोज्ड पॉपुलेशन पॉसिबल नहीं है, इसी तरह
ऑप्टिमम कंडीशंस नहीं है पॉसिबल. सो मोस्ट एनिमल्स एंड प्लांट्स डाई फ्रॉम डिजीज और ईटन बाय प्रेडेटर्स और सकम टू एनी वन ऑफ द नंबर ऑफ नेचुरल हैजर्ड्स. ठीक है, डिजीज हो गया, प्रीडेशन एंड नेचुरल हैजर्ड, जिसमें कोई फ्लड आ सकता है, वट एवर द कैटास्ट्रफी में भी. सो अनदर टर्म इज रियलाइज्ड लॉन्गेविटी. रियलाइज्ड मीन रियल लॉन्गेविटी, के ख्वाबों की दुनिया से बाहर निकलें. ठीक है, और रियलिटी में क्या है कि इज़ द एक्चुअल लाइफ स्पेन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं. यंग्स भी मर रहे हैं, मिडल एज वाले भी मर रहे हैं, और ओल्ड एज में भी. सो रियलाइज्ड लॉन्गेविटी कैन बी एवरेज्ड फॉर ऑल द इंडिविजुअल्स इन अ पॉपुलेशन लिविंग अंडर रियल इन्वायरमेंटल कंडीशंस. ठीक है, तो इसको आप एवरेज लेते हैं और फिर कहते हैं कि फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में एवरेज एज इतनी है और वेस्ट में एवरेज एज इतनी है जो हम कहते हैं. तो अब पाकिस्तान में तो आपको 100 से अप लोग भी मिलेंगे और आपको यंग डेथ्स भी मिलेंगी. तो मतलब दिस इज़ एवरेज. तो फिर हम कहते हैं कि 60 ईयर्स इज़ द एवरेज लॉन्गिविटी इन पाकिस्तान. इसी तरह फॉर वाइल्ड लाइफ एंड इकोलॉजिकल अदर स्पीशीज़. ओके, तो इन्वायरमेंटल कंडीशंस में तो ये रियलाइज्ड लॉन्गिविटी कंसिडर होगी. अब ये है कि पोटेंशियल लॉन्गिविटी आपको सिर्फ कहाँ पे मिल सकती है, कैन बी मेजर ऑन इन द लेबॉर्ट्री. अब एक एनिमल को आप लेबॉर्ट्री में रखो, उसको कंडीशंस प्रोवाइड करो, तो वहाँ पे वो सेफ रहता है, तो वो अपनी पोटेंशियल लॉन्गिविटी पे जाएगा. और इन अ ज़ू और बोटेनिकल गार्डन. अब पाकिस्तान के ज़ू नहीं, जहाँ पे एनिमल नेचर में इतना वो उसको थ्रेट नहीं होगा जितना उसको ज़ू के अंदर थ्रेट होता है. और रिसेंटली इतने एनिमल्स बने हैं पेशावर ज़ू में और बोटेनिकल गार्डन. सो ये और ज़ू होते हैं जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वहाँ पे एनिमल अपनी नेचुरल डेथ तक पहुँच सकते हैं. सो टू एग्ज़ाम्पल्स जो आप ख़ुद पढ़ें, ये एग्ज़ाम्पल्स फॉर एक्सप्लेनेशन. For the sake of explanation information, you should read it. I'm not going into this detail. Okay, last one is immigration and immigration. We collectively call it dispersal. Dispersal is the term which is used for immigration and immigration. Most of the students ask, sir, dispersal or migration mein kya fark hai? तो डिस्पर्सल और माइग्रेशन में यही फ़र्क है कि माइग्रेशन दो टाइप की होती है, इमिग्रेशन और ई माइग्रेशन. इमिग्रेशन व्हेन एनिमल्स ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ द फ्रॉम अदर पॉपुलेशंस ऑफ द सेम स्पीशीज कम इनटू अ न्यू पॉपुलेशन, वी कॉल इट इमिग्रेशन. और व्हेन इट गोज आउट फ्रॉम दैट पॉपुलेशन, इट लीव्स द पॉपुलेशन, वी कॉल इट इमिग्रेशन. कंबाइंड इनको माइग्रेशन कहते हैं एंड वी कॉल इट डिस्पर्सल. तो डिस्पर्सल और माइग्रेशन रिलेटेड है, दे आर मोर और लेस सेम, बट फ़र्क आपको पता होना चाहिए कि इमिग्रेशन एंड इमिग्रेशन को कंबाइनली हम डिस्पर्सल कहते हैं. इज़ सेल्डम मेजर्ड इन अ पॉपुलेशन स्टडी. इन मोस्ट केसेज इट इज़ आइदर अज्यूम दैट टू कॉम्पोनेंट्स आर इक्वल और एल्स वर्क इज़ डन इन एन आइलैंड टाइप ऑफ हैबिटेट वेयर डिस्पर्सल इज़ प्रिज्यूमली बी ऑफ रिड्यूस्ड इम्पॉर्टेंस. मोस्टली जब हम स्टडीज़ करते हैं तो हम इसको नहीं कंसिडर करते हैं, इमिग्रेशन और इमिग्रेशन को, जो कि एक बड़ा एजम्पशन है. ठीक है, हम स्टडीज़ करते हैं और हम ये कंसिडर ही नहीं करते. तो हम अगर ये आप आइलैंड में कर रहे हैं, जहाँ पे आइलैंड में फॉर एग्जांपल एक आइलैंड है जहाँ पे मैमल्स मूव ही नहीं कर सकते उससे बाहर, बिकॉज इर्द गिर्द एक्वेटिक एनवायरनमेंट है, तो उसको क्रॉस नहीं कर सकते. तो इट मींस आप श्योर हो कि यहाँ पे ना इमिग्रेशन है या डिस्पर्सल नहीं है, तो दैट इज़ क्या है, दैट इज़ आइडियल, दैट इज़ ओके. बट अदरवाइज इन कंटिन्यूस हैबिटेट्स यू हैव टू लुक टू दीज फैक्टर्स. सो द कैपेसिटी टू डिस्पर्स इन एन एसेंशियल इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ लाइफ साइकिल ऑफ मोस्ट ऑर्गेनिज्म. इट इज़ द इकोलॉजिकल प्रोसेस दैट प्रोड्यूस जीन फ्लो बिटवीन बिटवीन लोकल पॉपुलेशन एंड दस हेल्प टू प्रिवेंट इन ब्रीडिंग. बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्पर्सल, बिकॉज मोस्ट ऑर्गेनिज्म इट ये इकोलॉजिकल प्रोसेस है और प्रोड्यूस जीन फ्लो. जीन फ्लो, जेनेटिक ड्रिफ्ट, और इस तरह जीन फ्लो एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसमें वेरिएशन आती है और पॉपुलेशन स्पीशीज जो है वो ग्रो करते हैं. अदरवाइज अ टर्म विच इज़ कॉल्ड इन ब्रीडिंग. इन ब्रीडिंग क्या है, जब डिस्पर्सल नहीं होती. फॉर एग्जाम्पल एक आइलैंड की पॉपुलेशन है, तो उसके जो स्पीशीज़ के मेम्बर्स हैं वो आपस में ही ब्रीड कर करके
उसके अंदर डिजीज़ रिसेसिव लीथल जीन्स और रिसेसिव डिफेक्टिव जीन्स एक्सप्रेस होनी स्टार्ट हो जाती हैं एंड दैट पॉपुलेशन गोज़ टुवर्ड द डिक्लाइन. ऑन द कॉन्ट्ररी इफ़ देयर इज़ डिस्पर्सल एंड ऑर्गेनिजम्स फ्रॉम डिफरेंट पॉपुलेशंस कम्स और उनमें जो है वो वेरिएशन होती है, जीन फ्लो होता है, सो देयर लॉन्गिविटी इज़ इंक्रीज. सम पॉपुलेशन सस्टेन इन नेट इमिग्रेशन एंड जस्ट एक्सपोर्ट इंडिविजुअल्स, अदर्स आर सस्टेन ओनली बाय नेट इमिग्रेशन. कुछ में इमिग्रेशन ज़्यादा होती है, वो एक्सपोर्ट करते हैं इंडिविजुअल्स को. कुछ में जो है वो उनमें यहाँ एग्ज़ाम्पल दी गई है, वो आप रीड कर लें और उसमें वो अच्छा चल इसको रीड कर लेते हैं. कुछ पॉपुलेशन ऐसे होते हैं जो कि इमिग्रेशन के थ्रू खुद को कंट्रोल करते हैं, कि उनमें नेटेलिटीज़ ज़्यादा होती हैं, बर्थ्स ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू डेथ्स. तो वो उनमें फिर क्या होता है कि कैरिंग कैपेसिटी जो हमने स्टार्टिंग लेक्चर्स में पढ़ा था, तो जब कैरिंग कैपेसिटी मीट कर जाती है तो फिर एनिमल्स वहाँ से माइग्रेट करते हैं, इमिग्रेट करते हैं, छोड़ते हैं. तो ये फिर ये पॉपुलेशन इंडिविजुअल्स एक्सपोर्ट करता है दूसरे पॉपुलेशंस को. ऑन द अदर हैंड कुछ ऐसी पॉपुलेशन होती है जिसमें नेटेलिटीज है, ज़्यादा मोर्टेलिटीज़ होती हैं और वो उनको सस्टेन रखने के लिए बाहर से इंडिविजुअल्स उनमें माइग्रेट करते हैं. इसी तरह से उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो, मतलब मेंटेन रहती है, वी कॉल इट थ्रू नेट इमिग्रेशन. ठीक है, नेट मीन के ज़्यादा इमिग्रेशन होती है. वन एग्जाम्पल इज स्मॉल सॉन्ग बर्ड्स इन वुड लॉट्स इन ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स. स्मॉल वुड लॉट्स आर नॉट प्रोडक्टिव फॉर बर्ड्स बिकॉज ऑफ हैवी नेस्ट प्रिडेशन एंड दीज पॉपुलेशन कैन बी सस्टेन ओनली बाई इमिग्रेशन. डिस्पर्सल मे बी अ क्रिटिकल पैरामीटर इन पॉपुलेशन चेंजेस. ओके, so dispersal can be measured of individuals can be if the individuals can be marked in population. acha ek important technique hai jo ki hum use karte hain wildlife mein aur recently one of our phd students is working on such kind of technique for snow leopards. aur usme hum kya karte hain ki we call it radio collaring. radio collaring kya hai ki स्नो लेपर्ड को कैप्चर करके थ्रू सीडेटिव डार्ट गन और फिर उनमें कॉलर की तरह रेडियो कॉलर होता है जो कि फिर उसको छोड़ देते हैं, उसको मार्क कर लेते हैं. तो फिर वो रेडियो कॉलर हमें रियल टाइम सिग्नल देता है कि द लेपर्ड इज़ मूविंग अराउंड इन दीज एरियाज़. सो डिस्पर्सल बेसिकली हम उससे मेजर करते हैं. सो इंडिविजुअल कैन बी मार्क इन पॉपुलेशन. तो हम इनको मार्क, अच्छा सिर्फ ये रेडियो कॉलरिंग एक एडवांस टेक्निक है. इस तरह से हम क्या करते हैं, बर्ड्स के जो उनके लिम्स होते हैं उनमें हम रिंग्स डाल लेते हैं, टैग कर लेते हैं. सो द यूज़ ऑफ रेडियो टेलीमेट्री, जैसे मैंने कहा रेडियो कॉलरिंग हैज़ रिवोल्यूशनराइज द स्टडी ऑफ एनिमल मूवमेंट्स पर्टिकुलरली फॉर लार्ज ऑर्गेनिज्म. अभी मैंने एग्जाम्पल दिया आपको, वही बात डिस्कस हुई है. द मेजर टेक्निकल प्रॉब्लम इन स्टडीइंग डिस्पर्सल इज द स्केल ऑफ मूवमेंट्स इन्वॉल्व. तो कुछ एनिमल ज़्यादा मूव करेंगे, कुछ कम मूव करेंगे. बिकॉज एनिमल्स मूव डिस्टेंसेज ग्रेटर देन द साइज ऑफ स्टडी एरियाज, इंफॉर्मेशन ऑन लॉन्ग डिस्टेंस डिस्पर्सल कैन बी लॉस्ट. तो कुछ टैग्स ऐसे होते हैं वो इतनी उनका वो अपने एरिया से भी ज़्यादा वो मूव करते हैं लॉन्ग डिस्टेंसेज में, कि आपके लिए वो इंफॉर्मेशन रखनी इम्पॉसिबल हो जाती है. सो वी यूज़ रेडियो कॉलर्स फॉर सच काइंड ऑफ एनिमल्स. वन ऑफ द मेजर unsolved problems of conservation biology is how to facilitate immigration and emigration from population in isolated parks or refuges in fragmented landscapes. So that was conclusive about population parameters and population study techniques, jisme humne एबंडेंस पढ़ा, रिलेटिव एबंडेंस एंड एब्सोल्यूट एबंडेंस को मेजर करने के लिए कौन से टेक्निक्स हम यूज़ कर सकते हैं. दैट्स इनफ फॉर दिस चैप्टर एंड विद दैट वी आर एंडिंग दिस चैप्टर.